तो दोस्तों, जो आइकोया अपने पास आई थी मीटर फॉल्ट के लिए, गाड़ी बंद आई थी। ये आप देख सकते हैं मीटर इसका चालू हो चुका है। ये देखिए, ये मीटर चालू हो गया, ये गाड़ी चल रही है। गाड़ी स्टार्ट कर दी अपन ने, गाड़ी का काम कंप्लीट हो चुका है। गाड़ी अपने पास पनागर से आई थी। गाड़ी को 1 से 1.5 घंटे में कंप्लीट करके बाबूजी को अपन वापस दे रहे हैं। गाड़ी कंप्लीट हो चुकी है, ये देख सकते हैं आप लोग। ऐसे ही काम के लिए आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। हमारे पास सभी प्रकार की ईवी गाड़ियों का पूरा कार्य होता है, बैटरी से लेके बेरिंग तक का।